तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो गाइस आज हमारे पास आई है S1 एयर। तो ये एयर मॉडल है, ये देखो S1 एयर है। और इसमें दिक्कत आ रही है, हम ड्राइव मोड पे डाल रहे हैं ना इसको, डाल ड्राइव में हो जाए तो ये डायरेक्ट ड्राइव मोड पे चली जा रही है, कोई सा भी ब्रेक प्रेस करे बिना ही। और रेस दे रहा है तो चल नहीं रही है। ये देखो पूरा थ्रोटल दे दिया हमने पर चल नहीं रही है। इसमें दिक्कत क्या आ सकती है, एक तो इस भाई का ये वाला भी लीवर टूटा हुआ है पूरा, और ये वाला भी टूटा हुआ है। दोनों के योग टूटे हुए हैं, तो इसके दोनों सेंसर एक्टिव है। अभी हम इसको इसका सेंसर निकाल के दिखाते हैं आपको। साइड स्टैंड ये खोलिए, ये देखो भाई इसका योग टूटा हुआ है ये वाला, तो इस वजह से इसका सेंसर एक्टिव हो रहा था। अब देखो हमने इसका सेंसर खोल लिया, तो इसका सेंसर निकाल हमने इसको यहाँ रखा। ये सेंसर मेरे हाथ में ड्राइव मोड पे बैक, ये साइड स्टैंड हटाया और ये हमने ड्राइव मोड से हटाया और ये हमने सेंसर को दबाया ना, तो गाड़ी हमारी चलने लगी हमारी स्कूटी। तो इसमें प्रॉब्लम है, इसमें कोई सा भी एक योग डलवाना पड़ेगा कस्टमर को, जब भी सेंसर एक्टिव रहेगा। तो इसलिए हम इसमें योग डालते हैं फटाफट, कोई सा भी योग